हिंदुस्तान के 90% लोग अंधेरे में ये तीर चलाते हैं कि अगर नशा होता है तो मतलब अल्कोहल होता है। ये अलग तरह का नशा होता है। मुझे नहीं पता उन्होंने कहाँ से पढ़ा, व्हाट्सएप से या कहाँ से उनको मैसेज मिला। खांसी की जो दवाइयां नशे के काम आती हैं उनमें कोडीन फॉस्फेट होता है। ये आपके ब्रेन में जाएगा और ब्रेन में मेडुला ऑब्लांगेटा आपने पढ़ा होगा। मेडुला ऑब्लांगेटा जो होता है, उस मेडुला ऑब्लांगेटा पर इसका काम होता है एक्शन करके। आपके खांसी के लिए एक सेंटर होता है। मेडिकल साइंस की लैंग्वेज में इनको म्यू ओपियोइड रिसेप्टर कहते हैं। इतने में आपको जाना नहीं है डेफ्थ में। म्यू ओपियोइड रिसेप्टर वो जगह है जहां पर कोई दवाई अगर जाकर जुड़ जाए तो आपके मेडुला ऑब्लांगेटा को शांत कर देती है। तभी तो इनसे सिर्फ खांसी बंद नहीं होती, कब्ज भी होता है।